الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم السلام عليكم ناظرين اكرام قیامت کی نشانیاں نام کے سیریز کے تحت آج ہم جو عنوان لے رہے ہیں وہ ہے امام مہدی علیہ السلام امام مہدی کے سلسلے میں جو احادیث ہیں ان کی مدد سے ہم بہت سارے ریلیٹڈ سب ٹاپکس اس ویڈیو میں آج کور کریں گے سب سے پہلے دیکھتے ہیں امام مہدی کا تعارف یعنی امام مہدی کس کی نسل سے ہوں گے ان کا اصلی نام کیا ہوگا ان کا حلیہ کیسا ہوگا وغیرہ اس حدیث کو دیکھیں امام مہدی علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل سے ہوں گے ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا مہدی میری نسل سے فاطمہ کی اولاد میں سے ہوں گے یعنی مہدی علیہ السلام بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل میں سے ہوں گے ان کی اولاد میں سے ہوں گے دوسرے الفاظ میں مہدی علیہ السلام ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گریٹ گرینڈ سن ہوں گے امام مہدی کسی حال آئیں گے علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر زمانے سے ایک ہی دن باقی رہ جائے گا تو بھی اللہ تعالیٰ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کھڑا بھیجے گا وہ اسے عدل و انصاف سے اس طرح بھر دے گا جیسے یہ ظلم و جور سے بھر دی گئی یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ امام مہدی کا آنا بالکل یقینی ہے اگر زمانہ ختم ہونے ایک دن بھی باقی رہ جائے تب بھی اللہ تعالیٰ امام مہدی کو ضرور بھیجے گا امام مہدی کا حلیہ کیسا ہوگا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہدی میری اولاد میں سے کشادہ پیشانی اونچی ناک والے ہوں گے یعنی ان کی پیشانی چوڑی ہوگی اور ناک اونچی ہوگی وہ روئے زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے جیسے کہ وہ ظلم و جور سے بھر دی گئی ہے ان کی حکومت 7 سال تک رہے گی بہرحال ہم یہاں فوکس کر رہے ہیں کہ ان کا حلیہ کیسے ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ کشادہ پیشانی اور اونچی ناک والے ہوں گے امام مہدی اور ان کے والدین کے نام کیا ہوں گے یعنی امام مہدی تو ان کا لقب ہے ان کا اصلی نام کیا ہوگا اور ان کے والدین کا نام کیا ہوگا یہاں دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں امام مہدی کا نام میرے نام پر ہوگا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو امام مہدی کا نام بھی محمد ہوگا اور اس کے والد یعنی امام مہدی کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا یعنی امام مہدی کے والد کا نام عبداللہ ہوگا لوگ امام مہدی کو پہچان لیں گے یعنی امام مہدی کا جب ظہور ہوگا تو لوگ ان کو پہچان لیں گے چونکہ اس وقت ایک خاص نشانی کا بھی ساتھ میں ظہور ہوگا اس نشانی کے سبب ان کو پہچاننے میں لوگ دقت محسوس نہیں کریں گے دیکھیں امام مہدی کا پیچھا کیا جائے گا ام المومنین سید عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوتے میں اپنے ہاتھ پاؤں ہلائے ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ نے سوتے میں وہ کام کیا جو نہیں کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعجب ہے کچھ لوگ میری امت کے ایک شخص کے لیے کعبے کا خصد کریں گے جو قریش میں سے ہوگا یعنی یہاں پر امام مہدی علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے کہ ان کا پیچھا کریں گے لوگ وہ جبکہ پناہ لینے کے لیے کعبے کی طرف آئیں گے دیکھیں تعجب ہے کچھ لوگ میری امت کے ایک شخص کے لیے کعبے کا خصد کریں گے جو قریش میں سے ہوگا اور پناہ لے گا خانہ کعبہ کی یعنی ان کا پیچھا کرنے والے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہی ہوں گے یعنی مسلمان ہی ہوں گے جب وہ بیدا میں پہنچیں گے بیدا ایک صاف میدان ہے جو مدینے کے قریب ہے تو دھنس جائیں گے ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی راہ میں تو سب قسم کے لوگ چلتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ان میں سے ایسے لوگ ہوں گے جو قصداً آئے ہوں گے اور جو مجبوری سے آئے ہوں گے اور مسافر بھی ہوں گے لیکن یہ سب ایک بار کی ہلاک ہو جائیں گے پھر قیامت کے دن مختلف نیتوں پر اللہ ان کو اٹھائے گا یعنی جو لشکر ان کا پیچھا کرتا ہوا آئے گا اللہ کے حکم سے دھسا دیا جائے گا لیکن اس میں اچھے برے سب رہیں گے ایسے بھی اچھے لوگ رہیں گے جن کو جبرن لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آخرت میں ان کا حساب کتاب ان کی نیتوں کی بنیاد پر ہوگا اس سے ملتے جلتے اور بھی احادیث ہیں دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پناہ لے گا ایک پناہ لینے والا خانہ کعبہ کی یہاں اس سے مراد امام مہدی علیہ السلام ہے اس کی طرف لشکر بھیجا جائے گا وہ جب ایک میدان میں پہنچیں گے تو دھنس جائیں گے مزید تفصیل دیکھیں ام المومنین سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے انہوں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے البتہ خصد کرے گا ایک لشکر اس خانہ کعبہ کا لڑائی کے لیے یعنی مقصد تو امام مہدی کا پیچھا کرنا ہے لیکن اگر امام مہدی کو حاصل کرنے کے لیے ان کو گرفت میں لینے کے لیے اگر ان کو لڑائی بھی کرنا پڑے تب بھی وہ لڑائی کرنے کے لیے مکے میں داخل ہوں گے جبکہ مکے میں لڑائی کرنا امت کے لیے حرام کیا گیا ہے جب زمین کے صاف میدان میں پہنچیں گے تو لشکر کا خلب دھنس جائے گا اور مقدمہ یا
यानी आगे का लश्कर पीछे वालों को पुकारेगा, फिर सब धस जाएंगे और कोई उनमें से बाकी ना रहेगा मगर एक शख्स उनसे छूटा होगा जो उनका हाल बयान करेगा। यानी अल्लाह ताला वो लश्कर को धसा देगा क्योंकि वो गलत नियत से काबे की तरफ आ रहे हैं। पहले लश्कर का एक हिस्सा धसेगा और फिर लश्कर का दूसरा हिस्सा धस जाएगा, इस तरह से सारा लश्कर धस जाएगा लेकिन एक शख्स को अल्लाह ताला गवाही देने के लिए जिंदा बाकी रखेगा। मक्के के लोग इमाम महदी अलैहिस्सलाम के हाथ बैत करेंगे। उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक खलीफा की मौत के वक्त इख्तिलाफ होगा तो अहले मदीना में से एक शख्स मक्के की तरफ भागते हुए निकलेगा। यानी इमाम महदी जो मदीने से निकलकर मक्के की तरफ आ रहे हैं उसकी वजह ये होगी कि वहाँ के खलीफा यानी जो किंग होगा उस दौर का, उसकी मौत हो चुकी होगी तो उसके बेटे आपस में खिलाफत के लिए झगड़ रहे होंगे। झगड़ा कुछ इस किस्म का होगा कि इमाम महदी को अपनी जान बचाने के लिए मदीना छोड़कर मक्के की तरफ निकलना पड़ेगा। अहले मक्का में से कुछ लोग उसके पास आएंगे और उसको इमामत के लिए पेश करेंगे। चूंकि एक लश्कर जो उनका पीछा कर रहा था वो धंस जाएगा, अहले मक्का पहचान लेंगे कि ये इमाम महदी ही हैं, तो उनको इमामत के लिए ऑफर करेंगे कि वो इमामत करें नमाज के लिए। उसे ये पसंद ना होगा। फिर हिजर अस्वद और मुकाम इब्राहिम के दरमियान लोग उससे बैत करेंगे और शाम की जानिब से एक लश्कर उसकी तरफ भेजा जाएगा। यानी लोग उनको पहचान लेंगे, उनके हाथ पर बैत करेंगे और एक लश्कर मुल्क शाम की तरफ से भी उनका पीछा करता हुआ आएगा। तो मक्के और मदीने के दरमियान मुकाम बैदा में वो सब के सब धसा दिए जाएंगे। यानी जो लश्कर धसेगा वो शाम से उधर पहुंच रहा होगा। जब लोग इस सूरत हाल को देखेंगे तो शाम के अब्दाल और अहले इराक की जमातें उसके पास आएंगी। अब्दाल औलिया अल्लाह के कई रैंक्स होते हैं, उनमें से एक रैंक या औलिया अल्लाह को अब्दाल कहा जाता है। तो मुल्क शाम के औलिया अल्लाह और इराक की कई जमातें उनके पास आएंगी। हजर अस्वद और मुकाम इब्राहिम के दरमियान उससे बैत करेंगी। उसके बाद एक शख्स कुरैश में से उठेगा जिसका ननियाल बने कलब में से होगा, जो एक लश्कर उनकी तरफ भेजेगा। यानी दो लश्करों की बात हो रही है। एक लश्कर तो मुल्क के शाम से उनका पीछा करेगा जो जमीन में धस जाएगा। ये अहम तरीन निशानी है इमाम महदी को पहचानने की। लोग पहचान लेंगे और उनके हाथ पर बैत कर लेंगे। लेकिन चूंकि अव्वल झगड़ा मदीने में हो रहा था, उनके दूसरे रिश्तेदारों में से एक शख्स उठेगा और अपना लश्कर भी इनके मुकाबले के लिए भेजेगा। ये देखें, जो एक लश्कर उनकी तरफ भेजेगा वो उस पर गालिब आएंगे, यही कल्ब का लश्कर होगा और नामुराद रहेगा वो शख्स जो कल्ब के माल गनीमत में हाजिर ना रहे। वो माल गनीमत तकसीम करेगा, यानी इमाम महदी माल गनीमत को तकसीम करेंगे और लोगों में उनके नबी की सुन्नत को जारी करेगा। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है वो लोगों में जारी करने का भी काम करेंगे और इस्लाम अपनी गर्दन जमीन में डाल देगा। यानी इस्लाम को मजबूती से कायम करेंगे। वो 7 साल तक हुक्मरानी करेगा, फिर वफात पाएगा। यानी इमाम महदी की हुकूमत 7 साल रहेगी, उसके बाद उनकी वफात होगी और मुसलमान उसकी नमाज जनाजा पढ़ेंगे। यानी इमाम महदी की नमाज जनाजा मुसलमान पढ़ेंगे। इमाम महदी से बैत करो, यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। सुबान रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे एक खजाने यानी काबे के पास 3 आदमी बाहम लड़ाई करेंगे। यानी जो खलीफा का इंतकाल हो गया है, जिसके 3 बेटे खिलाफत के लिए लड़ रहे हैं, उनकी नीयत दरअसल काबे का खजाना हासिल करने की होगी। तो वो भी चूंकि अपना लश्कर इमाम महदी के मुकाबले के लिए भेजे होंगे महज काबे के खजाने को हासिल करने के लिए। उनमें से हर एक खलीफा का बेटा होगा लेकिन उनमें से किसी को भी वो खजाना मयसर ना होगा। फिर मशरिक यानी खुरासान की तरफ से काले झंडे नमोदार होंगे। ये इमाम महदी की सपोर्ट के लिए एक लश्कर आएगा खुरासान से। खुरासान की तफसील मैंने पिछले वीडियोस में बताई है, जो काले झंडे लेकर नमोदार होंगे और वो तुमको ऐसा कत्ल करेंगे कि उससे पहले किसी ने ना किया होगा। यानी जो काबे के खजाने पर खराब नीयत लेकर आए हैं उनका कत्ल होगा। उसके बाद आपने फरमाया, लिहाजा जब तुम उसे यानी इमाम महदी को जाहिर होते देखो तो जाकर उससे बैत करो, अगरचे घुटनों के बल बर्फ पर घसीट कर जाना पड़े, क्योंकि वह अल्लाह का खलीफा महदी होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीहत कर रहे हैं कि इमाम महदी को जाहिर होते देखो तो तुम जरूर उनके हाथ पर बैत करो, चाहे तुमको उन तक पहुंचना मुश्किल ही क्यों ना हो, चूंकि वह अल्लाह का खलीफा महदी अलैहिस्सलाम होंगे। सिर्फ एक रात में इमाम महदी की इस्लाह होगी। यानी जो मुश्किल तरीन जिम्मेदारियां उनको अपने खांदे पर उठाना है
उन जिम्मेदारियों के लिए उनको फिट करने के लिए अल्लाह ताला एक ही रात में उनकी इस्लाह कर देगा। अली रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेहदी हम अहले बैत में से होगा और अल्लाह ताला एक ही रात में उनको सालिह बना देगा, यानी ही विल बी मेड फिट टू होल्ड द टफेस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ दोज डेज। इमाम मेहदी के जहूर की निशानियाँ, एक तो ये याद रखें कि इमाम मेहदी का जहूर आखिरी जंग अजीम के आखिरी फेज में होगा, जब हर तरफ से मुसलमान पसपा होंगे, कुफर गालिब आ जाएगा, ईसाई कौमें मुसलमानों पर हर तरफ से हावी होंगे और मुसलमान हर तरफ से पसपा परेशान हाल रहेंगे, तकलीफ में रहेंगे, मजलूम रहेंगे। ऐसे वक्त इमाम मेहदी का जहूर होगा, तो जाहिर सी बात है कि उनके जहूर की निशानियां भी वही है जो आखिरी जंग अजीम की निशानियां हैं। और आखिरी जंग अजीम के बिल्कुल बाद चूंकि दज्जाल का खुरूज होगा, तो दज्जाल के खुरूज की निशानियां और आखिरी जंग अजीम की निशानियां जब पूरी हो जाएंगी, तो ये समझ लें कि इमाम मेहदी के जहूर की निशानियां भी पूरी हो चुके हैं। एक बार ये रोड मैप को हम रिवाइज करते हुए आगे बढ़ेंगे, जिसमें हमने सारे निशानियों को समराइज किया है। सबसे पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मबूस होना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अरब के लोगों से जंग करना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अरब के लोगों पर गालिब आना, ये तीनों निशानियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ही हो चुके हैं। फिर बहरे तिबरिया का खुश्क होना, जो कि इसराइल में है और कुदरती तौर पर 2012 से पहले खुश्क हो गया होता, लेकिन उसको आर्टिफिशियल तरीके से मेंटेन किया जा रहा है। ज़ायर के चश्मे का खुश्क होना, ये भी इसराइल में है और खुश्क हो चुका है। बैसान का नखलिस्तान फल नहीं देगा, ये भी इसराइल में है और अब ये फल देना बंद कर चुका है। बैतुल मुकद्दस का आबाद होना, बैतुल मुकद्दस को इसराइल ने कैपिटल सिटी डिक्लेयर किया है और उसकी आबादी के दर पे है, उसकी तरक्की के दर पे है। और एक पेंडेमिक यानी एक ताउन सारी दुनिया में फैल जाएगा। अभी हम फिल वक्त कोरोना वायरस यानी COVID-19 की सिचुएशन फेस कर रहे हैं, तो ये भी पॉजिटिव हो चुका है। मदीने का वीरान होना, COVID-19 के सबब सारी दुनिया के शहर लॉकडाउन पर हैं, मक्का मदीना भी लॉकडाउन पर है, हज बैन हो गया था पिछले साल, अब आने वाला साल भी हज को वहां की हुकूमत ने बैन कर रखा है। तो सारे निशाने आखिरी जंग अजीम के तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं। तो आखिरी जंग अजीम होगी तो उसके इख्तिताम पर जब मुसलमान बेइंतहा परेशान रहेंगे, सारी दुनिया पर अंधेरा छाया हुआ रहेगा, तब इमाम मेहदी का जहूर होगा। देखिये मुसलमान मदीने में ही महसूर कर दिए जाएंगे, यानी सारे मुमालिक जो फिल वक्त मुसलमानों के हाथ में हैं, उनके हाथ से निकल जाएंगे, चाहे वो अरब मुस्लिम मुमालिक हों या नॉन अरब मुस्लिम मुमालिक हों, वो गैर कौम के हाथों चले जाएंगे और इस्लामी हुकूमत सिर्फ मदीने तक कायम रह जाएगी और मक्के की हिफाजत अल्लाह ताला करेगा मदीने के साथ। इस हदीस को देखें, अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, करीब है कि मुसलमान मदीने ही में महसूर कर दिए जाएं, यहाँ तक कि इनकी अमलदारी सिर्फ मुकाम सलह तक रह जाए। इब्ने शहाब ज़हरी कहते हैं, सलह खैबर के करीब एक जगह है, यानी मदीने के करीब जो खैबर है वहां तक ही मुसलमानों की अमलदारी यानी उनके मूवमेंट बाकी रह जाएंगे और वहां तक गैर कौम का गलबा हो जाएगा, और गैर कौम का गलबा इतना ज्यादा हो जाएगा कि मुसलमान ममालिक की करेंसी को भी बैन कर दिया जाएगा, तरीके तरीके से उन पर बैंस लगा दिए जाएंगे ताकि उनको मजबूर गुलाम बनाकर रखा जाए, ताकि उनकी ताकत को तोड़ दिया जाए। ऐसे वक्त इमाम मेहदी का जहूर होगा। देखें अबू नजरा से रिवायत है, हम सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु के पास थे, उन्होंने कहा, करीब है इराक वालों के खफीस और दरहम ना आए। हमने कहा, किस सबब से? उन्होंने कहा, अजम के लोग उसको रोक लेंगे। फिर कहा, करीब है कि शाम वालों के पास दीनार और मदीना आए, मदी एक पैमाना है इस तरह खफीज। हमने कहा, किस सबब से? उन्होंने कहा, रूम वाले रोक लेंगे। रूम वाले आप नसारा यानी ईसाइयों को कहते हैं, उनकी तरफ से इन पर बैन लगा दिया जाएगा। फिर थोड़ी देर चुप हो रहे, बाद इसके कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे आखिर उम्मत में एक खलीफा यानी इमाम मेहदी होगा, जो लब भर भर कर माल देगा यानी रुपया और अशरफिया लोगों को, और उसको शुमार ना करेगा। यानी जब हर तरफ से मुसलमान कौम पसपा और परेशान हाल रहेगी, वैसे वक्त इमाम मेहदी का जहूर होगा और बेतहाशा वो लोगों को माल बांट रहे होंगे। इमाम मेहदी के जहूर के मकासद, अव्वल मकसद तो सारी दुनिया के जो मुसलमान ममालिक शिकस्त खुर्दा होंगे आखिरी जंग अजीम के मौके पर, उनकी शिकस्त को फतह में तब्दील करना और फिर सारी दुनिया पर अदल व इंसाफ कायम करना, ये इमाम मेहदी के जहूर के अहम तरीन मकासद हैं। देखिये अल्लाह मवाली यानी गैर अरब मुसलमानों में से एक लश्कर उठाएगा, यानी इमाम मेहदी के लश्कर की बात हो रही है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बड़ी बड़ी जंगें होने लगेंगी तो अल्लाह ताला मवाली जिनको अरबों ने आज़ाद किया है में से एक लश्कर जो इमाम मेहदी का होगा
उठाएगा जो अरबों से ज्यादा अच्छे सवार होंगे और उनसे बेहतर हथियार रखते होंगे, अल्लाह ताला उसके जरिए दीन की मदद फरमाएगा। यहाँ दो तीन अहम बातें कही जा रही हैं कि सबसे पहले इमाम मेहदी का जो लश्कर होगा वो अरब मुसलमानों का नहीं होगा बल्कि गैर अरब मुसलमानों पर मुश्तमिल होगा। दूसरी चीज, वो लश्कर वेल इक्विप्ड होगा, यानी उनके वेपन्स बहुत ही एडवांस्ड और अच्छी क्वालिटी के होंगे और उनसे अल्लाह ताला दीन की मदद फरमाएगा, यानी वो लश्कर इमाम मेहदी की सरपरस्ती में कुफार पर गालिब आएगा। देखिए, इमाम मेहदी का लश्कर मदीने से निकलेगा। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत ना कायम होगी यहाँ तक कि रूम के नसारा का लश्कर आमाक में या दाबिक में उतरेगा। ये दोनों मुकाम शाम में है, हल्ब के करीब। फिर मदीने से इमाम मेहदी की सरपरस्ती में एक लश्कर निकलेगा उनकी तरफ, जो उन दिनों तमाम जमीन वालों में बेहतर होगा। जब सब बांधेंगे दोनों लश्कर तो नसारा कहेंगे, तुम लोग अलग हो जाओ उन लोगों से, यानी उन मुसलमानों से जिन्होंने हमारे बीवी बच्चे पकड़े और लौंडी गुलाम बनाए, हम उनसे लड़ेंगे। मुसलमान कहेंगे, नहीं अल्लाह की कसम हम भी अपने भाइयों से अलग ना होंगे। फिर लड़ाई होगी, ये आखिरी जंग अजीम की बात हो रही है। फिर लड़ाई होगी तो मुसलमानों का एक तिहाई लश्कर भाग निकलेगा, उनकी तौबा भी अल्लाह ताला कबूल ना करेगा, और तिहाई लश्कर मारा जाएगा, यानी 1/3 लश्कर जो मुसलमानों का था वो मैदान जंग से फरार हो जाएगा, और फिर जो नेक्स्ट 1/3 लश्कर रहेगा वो मारा जाएगा, वो सब शहीदों में अफजल होंगे अल्लाह के पास, और तिहाई लश्कर की फतह होगी, यानी लास्ट 1/3 लश्कर जो रहेगा वो कामयाबी हासिल करेगा, वो उम्र भर कभी फितने और बला में ना पड़ेंगे। फिर खुस्तून दुनिया को फतह करेंगे, यानी जो रोमन एम्पायर पर खुल्फाय राशिदीन के दौर में कब्जा हो चुका था, जो आखिरी वर्ल्ड वॉर के शुरू के फेज में कुफार को चला गया था, वो तमाम इलाके फतह हो जाएंगे, तो वो लूट के मालों को बांट रहे होंगे और अपने तलवारों को जैतून के दरख्तों में लटका दिया होगा। उतने में शैतान आवाज कर देगा कि दज्जाल तुम्हारे पीछे तुम्हारे बाल बच्चों में आ पड़ा तो मुसलमान वहां से निकलेंगे, हालांकि खबर झूठी होगी, जब शाम के मुल्क में पहुंचेंगे तब दज्जाल निकलेगा। सो जिस वक्त मुसलमान लड़ाई के लिए मुस्तैद होकर सफ़े बांधते होंगे, नमाज की तैयारी होगी, इसी वक्त ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम उतरेंगे। यानी इमाम मेहदी का दौर ईसा अलैहिस्सलाम के दौर से कुछ हद तक कोइंसाइड होगा और इमाम बनकर नमाज पढ़ाएंगे। फिर जब अल्लाह का दुश्मन दज्जाल ईसा अलैहिस्सलाम को देखेगा तो इस तरह डर से घुल जाएगा जैसे नमक पानी में घुल जाता है, और जो ईसा अलैहिस्सलाम उसको यूं ही छोड़ दें तब भी वो खुद ब खुद घुल कर हलाक हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला उसको कत्ल करेगा ईसा अलैहिस्सलाम के हाथों पर, और उसका खून लोगों को दिखलाएगा ईसा अलैहिस्सलाम की बर्ची में। यानी ईसा अलैहिस्सलाम के जो मकासिद हैं उनमें एक मकसद तो ये रहेगा कि वो दज्जाल को कत्ल करेंगे, उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम और मेहदी अलैहिस्सलाम सारी दुनिया की सैर करेंगे, उन लोगों को मदद करेंगे, सपोर्ट करेंगे जो दज्जाल के हाथों बहुत सफर हो गए हैं। इन बातों की तफसील हम इंशाल्लाह अलग से वीडियो में देखेंगे ईसा अलैहिस्सलाम के जो नुज़ूल के सिलसिले में होगा। ये देखें, इमाम मेहदी का लश्कर और आगे बढ़ेगा और सारे मुमालिक जो मुसलमानों के थे वो वापस मुसलमानों को दिला देंगे, यानी फिर से वो मुसलमान मुमालिक मुसलमानों के हाथ में आ जाएंगे, यहाँ तक कि ऐन मुमकिन है कि कुछ ईसाइयों के मुमालिक पर भी इमाम मेहदी फतह हासिल कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहले तुम अरब के जजीरे में काफिरों से जिहाद करोगे, यानी अरब पेनिनसुला जो कुफार के हाथों चला गया फाइनल वर्ल्ड वॉर में वापस आ जाएगा, अल्लाह उसको फतह कर देगा। फिर फारस से जिहाद करोगे, यानी जो पर्शियन एम्पायर है जिसमें ईरान और अतराफ के ममालिक है जो कुफार के हाथ में जा चुके होंगे वो भी वापस आ जाएंगे, अल्लाह ताला उसको भी फतह कर देगा। फिर नसारा से लड़ोगे रूम वालों से, अल्लाह ताला रूम को भी फतह कर देगा। यानी रोमन एम्पायर के नाम से जितने यूरोपियन कंट्रीज हैं जो मुस्लिम कंट्रीज बन चुके हैं खुल्फाए राशिदीन के दौर में, वो भी हासिल हो जाएंगे और मजीद कुछ यूरोपियन कंट्रीज ही मुस्लिम्स फतह कर लेंगे। फिर दज्जाल से लड़ोगे, अल्लाह ताला उसको भी फतह कर देगा। यहाँ देखिए, अरब पेनिनसुला है, ये पर्शियन एम्पायर है, ये रोमन एम्पायर है, ये सारे के सारे इमाम मेहदी की सरपरस्ती में मुसलमान हासिल कर लेंगे। इमाम मेहदी दुनिया को अदल व इंसाफ से भर देंगे, यानी एक तो मुसलमानों के ऊपर से कुफार का गलबा खत्म करना एक अहम इमाम मेहदी की जिंदगी का मकसद होगा, और दूसरा मकसद है दुनिया को अदल व इंसाफ से भर देना। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो अदल व इंसाफ से जमीन को भर देगा, यानी इमाम मेहदी सारी दुनिया में अदल व इंसाफ कायम करेंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम लोगों को बेशुमार माल देंगे। सैयदना अबू सईद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे खलीफों में से खलीफा ऐसा होगा जो माल को लब भर भर कर देगा, उसको गिनेगा नहीं। यहाँ तक एक रिवायत है कि वो बाज़ाब्ता
अनाउंस करने वाले मुकर्रर कर देंगे कि जिस किसी को भी माल की जरूरत है वो आए और जितना चाहे ले ले। खजानों के दरवाजे वो अल्लाह के बंदों के लिए खोल देंगे ताकि लोग जितना चाहे उतना माल लेकर जाएं। इमाम मेहदी बादशाह बनेंगे। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया उस वक्त तक खत्म नहीं होगी जब तक मेरे घराने का एक आदमी जो मेरा हम नाम होगा अरब का बादशाह न बन जाए। यानी सारे मुसलमान ममालिक फतह होने के बाद अरब ममालिक के भी बादशाह इमाम मेहदी रहेंगे, और गैर अरब मुसलमान ममालिक जो है या गैर अरब जो ममालिक को कब्जे में लिया गया है जिन पर फतह हासिल की गई है, तमाम के बादशाह इमाम मेहदी रहेंगे ताकि तमाम मुकामात पर वो इंसाफ कायम कर पाए। इमाम मेहदी हुकूमत करेंगे। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे घराने का एक आदमी जो मेरा हम नाम होगा हुकूमत करेगा। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, अगर दुनिया का सिर्फ एक दिन भी बाकी रहे तो अल्लाह ताला उस दिन को लंबा कर देगा यहाँ तक कि वो आदमी हुकूमत कर ले। तो इमाम मेहदी की हुकूमत सारे उन ममालिक पर रहेगी जो मुसलमानों के कब्जे में होंगे, और ये भी हदीस है कि उनकी हुकूमत 7 साल तक रहेगी इंशाअल्लाह। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।